अगर रोज़ेदार को रोज़े की हालत में डकार आए और उसके साथ पानी आए तो रोज़ा नहीं टूटेगा। चाहे कड़वा पानी आए और वो पानी नाक से बहने लगे तब भी रोज़ा नहीं टूटेगा। याद रहे, अगर डकार से खाना वगैरह हलक तक आया और गैर इरादी तौर पर खुद ब खुद अंदर चला गया तो रोज़ा नहीं टूटेगा। अलबत्ता अगर खाना मुंह तक आ गया और फिर उसे अपने कस्दो इरादे से जानबूझकर निगल लिया तो रोज़ा टूट जाएगा, उस रोज़े की क़ज़ा लाजिम होगी।